रहमतुल्लाहि व वरक अभी मैं कुछ देर से मैं अल्जाम शफिया मुबारकपुर में चुके टेस्ट होने का है और चंदबा के मैंने फॉर्म ऑनलाइन फिल किए हैं तो मैं एक फॉर्म आप सब कुछ सीखने के लिए कि फॉर्म कैसे भरते हैं मैं एक फॉर्म ऑनलाइन भर करके आपको दिखाता हूं कि किस तरह से फॉर्म भरते हैं तो सबसे पहले मैं गूगल क्रोम में जाऊंगा और अजाम शफिया का जो है न वेबसाइट को मैं खोलूंगा जहां से फॉर्म भरते हैं हम शफिया की वेबसाइट पे हम जाएंगे यहाँ पे गए और यहाँ पर हम अलजामेतुला शफिया को जो है सर्च कर लेते हैं सर्च करने के बाद जो रिज़ल्ट आता है उसमें हम अलजामेतुला शफिया पे क्लिक करेंगे क्लिक करते ही सबसे पहले जाम शाफी मारपुर यू पी इंडिया खुल गया और इसी में यहाँ पर ताज़ा तरीन मालूम के नीचे ऐलान बरए दाखिला इम्तहान सन दो हज़ार बाईस तेईस इसको आप क्लिक कीजिए तो इसमें आपको जो ऐलान किया गया था वो ऐलान जो है ना इसमें शाइ किया गया है मुफ्ती बद्र आलम मिसवाई साहब साहबुल्ला की तरफ से और इसी के जस्ट नीचे दाखिला फॉर्म लिंक भी है इस पर क्लिक करके भी आप दाखिला के लिए फॉर्म भर सकते हैं और एक दूसरी सूरत भी है इसमें महदूद है एदादिया और सानिया राबिया साबिया और हिफ्स ये बस जमातों के लिए सिर्फ ये फॉर्म भरने के लिए भेजा गया है तो आप बैक जा कर के और यहाँ पर ताज़ा तरीन मालूम के नीचे जैसे कि यहाँ पर ऐलान बरए दाखिला इम्तहान सन 2022 23 और इसी के नीचे दाखिला इम्तहान फॉर्म सन 2022-23 इस पर क्लिक करते हैं क्लिक करते ही एक गूगल फॉर्म जो ऑनलाइन फॉर्म होता है जिसमें हम डाटा को महफूज करते हैं यानी कि यहाँ से लिख करके भेजते हैं और वो एक्सल फाइल में जा कर के वो महफूज हो जाया करती हैं ठीक है गूगल का जो गूगल शीट होता है उसमें जा कर के वो महफूज़ हो जाया करती हैं फिर वहाँ से उसको प्रिंट वगैरह करना चाहते हैं तो वहाँ से वो प्रिंट करते हैं तो अब ये पूरा फॉर्म है फॉर्म के ऊपर देख रहे हैं आपको अशफिया का जो है ना गुमद है दरखास्त फार्म बरातहान दाखिला सन दो हज़ार बाईस तेईस अजामफी मारापुर ज़ेर इतान दारुलूम सुनत मदरसा शफ़ी मिसबा मौरफुर आजमगढ़ और इस पर मैंने अपनी ई मेल आई डी यूज़ किया है जो ई मेल आई डी यूज़ करते हैं उसके थ्रू यह देता है तो ये ई मेल आई डी जो है ना लाजमी है बखदमत इामी सदरमदरसिन यहाँ राय छुट गया है मैं अगर वीडियो देख रहा हूँ तो उनको कहता हूँ कि आप इसमें राह का इजाफा फरमा दे बखिदमत के रामी सदरमदरसिन में राह छुट गया अलजामफी मौरपुर ताली साल दो हज़ार बाईस तेईस मुताबिक दो तो हज़ार बाईस तेईस में आपके इदारा में तालीम हासिल करने के लिए दाखिला और इम्तहान दाखिला में शिरकत की इजाज़त चाहता हूँ उम्मीद है कि मंजूरी से नवाजेंगे तो अगर वीडियो देख रहे हों तो इसमें राह का इजाफा कर दें सदरमदरसिन में।, में हिदायत यहाँ पर क्या किया गया है फॉर्म उर्दू ज़बान में ही पुर करे कोई भी उम्मीदवार फॉर्म दो बार पूर् करे वरना मुकर फार्म मुस्तरद हो जाएगा ठीक है और आप सबकी सहूलत के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में जो है ना इस फॉर्म भरने के लिंक को दे देता हूँ और ये फॉर्म आप जो है ना मार्च के दस तक जो है ना भर सकते हैं दस मार्च गालिबा दस मार्च तक आप भर सकते हैं इस फॉर्म को आ, और टेस्ट जो है ना तकरीबन बाईस तेईस और चौबीस मार्च होने को है तो हम फॉर्म कैसे भरते हैं वो आप ध्यान से देखते जाइए और फॉर्म खुद भी भर लीजिए अपने मोबाइल से नाम उम्मीदवार तो आप अपना नाम बताएं क्या तो हमारे सामने जो एक तलब इलम है वो अपना फॉर्म भरना चाह रहे हैं उनका नाम मैं लिखना चाहता हूँ अकील अंसारी अकील अंसारी ये इनका अपना नाम हो गया वल्दियत, वल्दियत इनके अब्बा का नाम है मुलाजिम अंसारी सारी और मजीद इनके बारे में पता चाहिए तो पता मुझको मालूम है कहाँ से रहते हैं तो सलीमपुर गांव का नाम हो गया डाक खाना चूँकि नेपाल में बहुत ही कम चलता है फिर भी लिख देते हैं मलंगवा और उसके आगे नीचे लिख देते हैं ये मैंने गांव का नाम लिख दिया पता गांव शहर सलीमपुर मलंगवा पिन कोड चूँकि नेपाल में नहीं होता है यहाँ पर जिप कोड होता है तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ ज़िला लिख देंगे ज़िला सरलाही और अगर आप इंडिया से भर रहे हो तो यहाँ पे पिन कोड आप लिखेंगे छः अंक का नंबर होता है छः डिजिट का सिक्स डिजिट नंबर होता है उसको भरेंगे सुबह में चूंकि नेपाल में सुबह बिहार हिंदुस्तान बिहार यूपी तो है नहीं तो यहाँ पर सुबह की जगह पर लिखेंगे प्रदेश नंबर एक दो तीन चार पाँच तो हमारा प्रदेश नंबर है दो तो हम प्रदेश नंबर दो और यहाँ पर लिख देंगे नेपाल ताकि इम्तियाज़ हो सके कि प्रदेश नंबर दो कहाँ पर है वाकई अभी चूंकि नेपाल में विक्रम संबत चलता है यानी कि नेपाली कैलेंडर अलग एक कैलेंडर है तो वो तो यहाँ डाल नहीं सकते हैं तो यहाँ पर उसको कन्वर्ट करेंगे तो जनाबे अली आप ये बताइए कि आपका डेट ऑफ़ बर्थ क्या है नेपाली नेपाली डेट ऑफ बर्थ दो हज़ार अंठावन दो हज़ार अंठावन है अंग्रेज़ यादव अंग्रेज़ी याद है दो हज़ार क्या है दो हज़ार महीना हाँ और पाँचवा महीना और तीस तारीख तीस गते तीस गते पाँचवा महीना तो ये इनका तीस गते पाँचवा महीना ठीक है और तो वो हम चूँकि नेपाली को हम कन्वर्ट करेंगे तो सबसे पहले मेरे पास एक एप्लीकेशन है मुनासिब एप्लीकेशन है डेट कन्वर्टर यानी कि नेपाली डेट कन्वर्टर तो इसको क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद चूँकि अब हम अंग्रेज़ी कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे बी बी एस टू ए डी यानी कि मतलब विक्रम संबद्ध से लेकर के अंग्रेज़ी में कन्वर्ट करना ठीक है यहाँ पर ए डी है यानी कि अंग्रेजी से उसको नेपाली में करना तो हम नेपाली से अंग्रेजी में करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे डे में यानी कि यानी कि गते लिखेंगे तो कितना गते हैं तीस नहीं। है नहीं। तो तीस गते हमने इसमें लिख दिया महीना कितना है पाँचवा महीना। तो महीना शुरू होता है बैसाख जेठ अषाढ़ सावन भादो यानी इसका पांचवा महीना का मतलब हो गया कि बैसाख जेठ अषाढ़ साउन भादो इनका हो गया भादो અને 30 ગતે ભાદો 2058 2058 મે ઇનકી પદાઈશ હૈ 30 ભાદો 2058 ઇસકો કન્વર્ટ કરતે હૈ ક્લિક કરતે હે યહાં પે આ ગયા 15 સપ્ટેમ્બર 2001 ઠીક હૈ ઠીક હૈ સેટરડે ઇસમે દે રહા હૈ 20 સાલ 5 મહિને 7 દિન કે યહ હો ચુકે હૈ તો ઇસ તરહ આપ કન્વર્ટ કરકે અપની ઉમર કા અંદાઝા લગા સકતે હે તો હમ ઇસ 15 સપ્ટેમ્બર 2001 કો હમ Google ફોર્મ મે લે જાયેંગે ઓર યહાં પર અબ હમ ઉસકો ભરેંગે तो यहाँ पर गूगल फॉर्म में हम आ गए यहाँ पर हम चल गए डेट में अब यहाँ पर आप सोचते हो कि इसमें बार बार बगल में टिपना पड़ता है और ये वो तो इसके परेशान होने की ज़रूरत नहीं है सन 2022 लिखा हुआ है उस पर क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद आप इसमें से 2001 को निकाल लीजिए कितना आया था 2001 2001 सितंबर 15 सितंबर तो 15 सितंबर जनाब ये हो गया 15 सितंबर 2001 सैटरडे का दिन पड़ता है ठीक है ये क्लिक कर दिए हम यहाँ पर वो तारीख आ गई अब यहाँ पर मतलूबा जमात यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ पर अशिया की तरफ़ से पांच जमातों के लिए ऐलान किया गया है एदादिया सानिया राबिया साबिया और हिफ्स तो हम यहाँ पर जमाते राबिया के लिए फ़ॉर्म भर रहे हैं क्या इससे कबल अजामफिया में तालीम हासिल की है नहीं जी इन्होंने तालीम हासिल नहीं की है किस सन में अगर तालीम अगर हासिल किए हुए होइएगा तो यहाँ पर जो है ना हाँ कर दीजिए और किस सन में किया है तालीम वो भी कर दीजिए किसी मजबूरी की वजह से आपने तालीम को छोड़ दिया है है कि नहीं तो वो सन वगैरह डाल सकते हैं यहाँ पर दर्जा किस दर्जा में आपने जो है ना वहाँ पर इम्तहान दिया था और वहाँ पर कामयाबी होने के बाद जो है ना आपने पढ़ाई की थी वजह खारजा क्या था किसी बीमारी की वजह से आपने तालीम को छोड़ दिया या गर हाजिरी की वजह से या किसी वजह से खारजा आपका हो गया तो वो सब यहाँ पर वजह लिखनी है खैर यहाँ पर मोबाइल नंबर लिखनी है तो चूँकि मैं नेपाल में हूँ इंडिया से वो लोग कॉन्टैक्ट करेंगे तो नेपाली नंबर पर रबता ना हो पाएगा सही तरीके से तो इसलिए मैं यहाँ पर इंडियन नंबर दे रहा हूँ ताकि आसानी के साथ इस पर रबता हो सके यहाँ पर मैं नेपाली यहाँ पर मैं इंडियन ई मेल आई डी पर दे रहा हूँ जिसकी मदद से वो ई मेल कर सकेंगे ई कर सकेंगे यहाँ पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है इस पर क्लिक किए यहाँ से फ़ोटो को हमने चूज़ किया और यहाँ पर जाकर के हमने उसको जो फ़ोटो हमारे पास है उसको हम यहाँ से देखेंगे तो ये मौलाना मोइन साहब की जो फ़ोटो है ये ये फ़ोटो पे हमने क्लिक किया और यहाँ पर फ़ोटो को हमने अपलोड कर दिया ये फोटो अपलोड हो गई ठीक है मैं इकरार करता हूँ कि ऊपर के तमाम इंदराजात सही हैं और मैंने किसी गलत बयानी से काम नहीं लिया है नहीं कोई बात पोशीदा रखने की कोशिश की है यहाँ सबमिट करते ही फॉर्म हमारा ऑनलाइन सबमिट हो जाएगा तो एक मरतब फिर से देख लेते हैं हमने कोई गलती तो नहीं की है अकील अंसारी नाम उम्मीदवार वल्दीत मुलाजिम अंसारी और ये जो, जो लाल निशानात बने होते हैं इसका मतलब क्या होता है पता के बगल में लिखा वलदीत के मतलब इसका मतलब लाजमी है ये भरना ही भरना होगा उसी तरीके से पिन कोड में जो है न लाल निशानात नहीं बने हुए हैं इसका मतलब क्या हुआ कि इसको नहीं भरेंगे भी कोई जवाब नहीं देना है यही मतलब होता है तो हमने ये सारे चीज़ें जो है ना हमने भर दी है तारीख पैदाइश लाजमी तौर से भरनी थी उस तरीके से आशफे में तालीम हासिल की है कि नहीं किए ये भी लाजमी तौर से भरनी थी तो अगर नहीं तालीम हासिल किया तो सिर्फ नहीं में निशान लगाना उसके बाद कुछ नहीं लिखना है मोबाइल नंबर डाल दिया ईमेल आईडी डाल दी डाल दिए फोटो डाल दिए और यहाँ से सबमिट हमने कर दी है देखिए दरखास्त बर इम्तिहान दाखिला सन 2022 23 शुक्रिया आपका फॉर्म जमा हो गया और आप सबका भी शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया असलकुम खुदा हाफिज़